डीजल कर्टस में गियर ऑयल डालने लगे जनाब। ये देखें, चेक कर लें। फिर इसको डाल के मिक्स कर लें सही, फिर गाड़ी में डालें। तो अगर इसका रिजल्ट चाहिए तो ऑयल भी नया डालें, अच्छी कंपनी का किसी का भी डाल दें और मिक्स करके फिर डालें। तो आपके गियर बॉक्स में पिछले हिस्से में आपकी गाड़ी में कोई भी गूंज है, कोई मसला है, आवाज़ है, तो ये बंद कर दें। मुगल ऑटो वर्कशॉप, गंदर नो गज़र रोड, रावलपिंडी। अल्लाह।